दिन। अबे सोचा भाई, सोचा कितनी रील देखते हैं फोन। ओ भाई तू भी सोचा यार, तुम लोग कितनी रील देखते हो, रात के 2-2 बजे तक रील देखते हो, फिर तुम्हें भूख लग जाएगी, जाके फ्रिज का दरवाजा खोलोगे, अपनी पेट की आग शांत करने के लिए कुछ ना कुछ खाओगे, फिर दोबारा के रील देखोगे, और किसी जंगल में लगी आग को देख के तुम वार्निंग की चिंता करोगे, और तुम्हारा बॉस तुम्हें वार्निंग लेटर दे देगा, और भाई तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, तुम्हारी रातों की नींद फिर हराम, और तुम्हें नो काम। भाई अपनी स्लीप साइकिल को फिक्स करो और 20 लाख का मेलाटोनिन लो। भाई तू भी ले भाई, फिक्स कर ले भाई, जो मरेगा बहुत गंदा।